আমার আবেদন থাকলো, আর একটু পারলে বেশি ভিড়ের মধ্যে গেলে মাস্ক ইউজ করুন। যদিও কোভিড আমাদের রাজ্যে 49 জন এখন ভর্তি আছে, তার মধ্যে 9 জন কোমরবিডিটিস আছে, তাদের অক্সিজেন লাগছে, বাদবাকিদের নয়। এবং বাদবাকি যাদের একটু কাশি বা জ্বর হচ্ছে সেরেও যাচ্ছে, কিন্তু তা সত্ত্বেও বেশি গরম বাড়লে রোগের প্রাচুর্যতাও বাড়ে, সুতরাং রোগ তখন পরিক্রমা করে বেড়ায়। কাজেই সেই সময় বেশি ভিড়ে গেলে একটুখানি আবার স্যানিটাইজেশনটা একটু করুন এই 2-3 মাস, আর একটু মাস্কটা ইউজ করুন ভিড়ে গেলে। আমিও মাস্ক ইউজ করব আফটার ঈদ, নিশ্চয়ই করবো। এখন আমার কয়েকটা ইফতার যেহেতু ইনভিটেশন আছে, আমি তো সেটা অ্যাভয়েড করতে পারি না। আমরা আজকে একটা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, পঞ্চায়েতের একটা অনুরোধ আমাদের কাছে এসেছিল, আমাদের ফেডারেশন থেকে, গভর্নমেন্ট অফ ওয়েস্ট বেঙ্গল ফেডারেশন থেকে, প্রেয়ার ফর এনরোলমেন্ট ইন ওয়েস্ট বেঙ্গল হেলথ স্কিম 2008 ফর পঞ্চায়েত রাজ এমপ্লয়িজ। আমাদের যে রিকোয়েস্ট এসেছিলো সেটা হচ্ছে জেলা পরিষদ, পঞ্চায়েত সমিতি, গ্রাম পঞ্চায়েত, এদের 30,000 প্রায় স্টাফ আছে, এমপ্লয়ি আছে, আর টোটাল পেনশনার্স আছে প্রায় 20,000, অর্থাৎ মোট 50,000 লোককে হেলথ স্কিমের আওতায় নিয়ে আসার জন্য একটা অনুরোধ আমাদের কাছ থেকে ফেডারেশন করেছিল আমাদের ফেডারেশন। এবং সেই অনুরোধ মেনে নিয়ে আমরা 50,000 এই পঞ্চায়েতে রাজ এমপ্লয়িজ যারা আছে, মানে জেলা পরিষদ, মহকুমা পরিষদ, পঞ্চায়েত সমিতি, গ্রাম পঞ্চায়েত, তাদের আমরা এই হেলথ স্কিমে ইনক্লুড করে দিলাম। কোভিড নিয়ে আপনারা জানেন দ্য আপডেট, এভরিডে অ্যারাউন্ড সারা পশ্চিমবাংলায় 150-এর মতো রিপোর্ট হচ্ছে লাস্ট 2 ডেজ। মোস্ট কেসেস আর ভেরি মাইল্ড ইন নেচার। এখন 9 জন পেশেন্ট রিকোয়ারিং অক্সিজেন, অক্সিজেন নিতে হচ্ছে, 9 পেশেন্ট ওয়াজ ইন ভেন্টিলেশন। এবং স্টেট হ্যাজ অলরেডি ইস্যুড অ্যান অ্যাডভাইজারি স্পেশালি অ্যান্ড এল্ডারলি পিপুল অ্যান্ড পিপুল উইথ কোমরবিডিটিস, যাদের আছে, প্রিকশন হিসেবে তাদের মাস্ক পরার জন্য এবং ক্রাউড প্লেস থেকে অ্যাভয়েড করার জন্য বলা হচ্ছে। এছাড়াও আমাদের এখানে প্রায় 30,000 আমাদের সিট আছে এমার্জেন্সি অক্সিজেনেটেড বেডসও, এবং আরও 4,000 সিসিইউ এইচডিইউ বেডও আছে, সুতরাং এখানে আমরা সম্পূর্ণভাবে রেডি আছি। কিন্তু যেহেতু বারবার আগে, আমি মনে করি আমাদের মধ্যে একটা দায়বদ্ধতা থাকে, তাই সেই দায়বদ্ধতা গভর্নমেন্টকে সমালোচনাও সহ্য করতে হয়, আবার কাজও করতে হয়। আমি সমালোচনাকেও ভালোবাসি, আমি কাজটা করতেও ভালোবাসি, আর মানুষের যেটা ভালো হয় সেটা মানুষকে সবসময় বলি। হাতটা সাবান দিয়ে ধুয়ে নেবেন, 2 বছর কোভিড তো আমরা পেরিয়ে এসেছি, সুতরাং আমরা সবাই জানি কী করতে হবে না করতে হবে, এবং গভর্নমেন্টের থেকেও অ্যাডভাইজারি কাগজে বেরিয়েছে, এটা একটু দেখে নেবেন। এটা গেল আমার গভর্নমেন্টের ধাপ। 2, আমি খুব অবাক হয়ে অত্যাশ্চর্য, আপনাদের কাছে প্রথমে আমার রিকোয়েস্ট থাকবে, কেউ কিছু একটা বললো আর আপনারা টিভিতে চালিয়ে দিলেন, কাগজে লিখে দিলেন, একবারও কি ক্রস চেক করার প্রয়োজন পড়েছে যেটা যেটা বলছে সেটা সত্যি কিনা? এর জন্য তো আপনাদের বিরুদ্ধেও ডিফামেশন হবে একদিন, প্লিজ এটা করবেন না। কেউ কেউ মিথ্যে কথা বলে, ধরুন বদনামটা তো করেই নিচ্ছে, তারপরে যখন সত্যটা বেরোচ্ছে তখন এক লাইন নিউজ, তার মানে কি মানুষের কাছে তৃণমূল কংগ্রেস সম্বন্ধে একটা ভুল বার্তা দিচ্ছে বিজেপি প্ল্যান্ড ওয়েতে, এবং কিছু মিডিয়ার সাহায্যে, মিডিয়া ট্রায়ালের সাহায্যে। গতকাল আমি বলছিলাম, আমি অত্যাশ্চর্যজনকভাবে কিছু
মিথ্যাচার, কিছু কুৎসিত আকার, কিছু দুর্বিকার, কিছু ধ্বংসাত্মক, কথাবার্তা বিজেপির একটি মিটিং থেকে শুনছিলাম, আপনারা সবাই টিভিতে দেখাচ্ছেন, টিভিতে তো আমার বিরুদ্ধে দেখালেন, বদনাম করলেন, কিন্তু আমাকে একবার আপনারা জিজ্ঞেস করেছেন? আমার অফিসকে জিজ্ঞেস করেছেন? আপনাদের অনেকের সাথেও তো আমার ইভেন ফোনেও যোগাযোগ আছে, একজন জিজ্ঞেস করলেই অন্যরা তার কাছ থেকে জেনে নিতে পারে। কি বলা হলো? কোনো একজন ভুইফোর কিমাকার পাবলিক মিটিংয়ে দাঁড়িয়ে বলছেন, তৃণমূল কংগ্রেসে ন্যাশনাল পার্টি স্ট্যাটাস চলে যাওয়ার পর আমি নাকি ওদের যিনি সবচেয়ে বড় নেতা, সাহজি, তাকে নাকি আমি চারবার ফোন করেছি। এটা আপনারা সারাক্ষণ কাল টিভিতে দেখিয়েছে, আজকে কাগজেও লেখা হয়েছে, কোনো কোনো কাগজে। আপনারা কি আমার কাছে একবারও ক্রস চেক করেছেন যে সত্যি আমি করেছি কি না? আমি আবার বলি, আমি তার অপহরণ চেয়ে, আমি তার সরি, আমি তার এ চেয়েছি, পদত্যাগ চেয়েছি, সংবিধানকে চক্রান্ত করে ভাঙবার জন্য, সাংবিধানিক পদটাকে অবিমর্ষ করতায়, ফেডারেলিজম স্ট্রাকচারটাকে ভাঙবার জন্য, গায়ের জোরে সরকার ভাঙার জন্য। তার কথাবার্তা যেটা স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী সুলভ আচরণ নয়, সংবিধানসম্মত নয়, এবং একথা বলার জন্য তার পদত্যাগ আমি দাবি করেছি এই পর্যন্ত। আমি তাকে চারবার ফোন করেছি, একথা যিনি বলেন আইদার তাকে জনগণের কাছে নাক্ষত দেওয়া উচিত, কারণ আপনারা সারাদিন কাল দেখিয়েছেন। আমি যদি করে থাকি, আমি আপনাদের কথা দিচ্ছি, আমি মুখ্যমন্ত্রীর পদ থেকে ইস্তফা দেব। আর যদি তারা মিথ্যে কথা বলে, আপনাদের দিয়ে প্রচার করিয়ে থাকে মিথ্যে কথা, তাহলে বলুন যারা করিয়েছে এবং যারা করেছেন, হ্যাভস অ্যান্ড হ্যাভ নটস, আপনারা কি এর জন্য নাক্ষত দেবেন? না পদত্যাগ করবেন, না আপনাদের নেতারা পদত্যাগ করবেন? আমাকে তো সিম্পল ভাবার কোনো কারণ নেই। আমি দীর্ঘদিন রাজনীতি করছি, ভারতবর্ষের রাজনীতিটাকে আমি জানি। হাম বহুত দিন রাজনীতি কর রা হ্যায়, এ আজকাল নয়া কোই চিজ নহি হ্যায়, লেকিন হামারা খিলাফ মে জেসা ভুল ভাল জুমলা কহতে হ্যায় বিজেপি ভাজপা, জেসা গালি দেতা হ্যায়, জেসা ঝুটা আরোপ লাগাতে হ্যায়, হামারা চার এমএলএ কো অ্যারেস্ট করকে রাখা হ্যায়, এমএলএ কো নম্বর কমতি কর রাখনে কে লিয়ে এজেন্সি কো দেখে রুপিয়া ভেজতে হ্যায়, এ তো হাম নেই, এক মিসিং হুয়া হ্যায় উসকা লড়কা বোলা, ইডি সিবিআই কো দেখে থ্রেট করতা হ্যায়, বিএসএফ সিআইএসএফ কো লেকে ইধার মে এক টিম আয়া হ্যায়, আপ ঢুঁড় লিজিয়ে, জো ক্লাব ক্লাব মে ডিনার খাইনে যাতা হ্যায়, বিএসএফ সিআরপিএফ কো লেকে বহুত বহুত মিটিং কিয়া হ্যায়, ক্যা কনস্পিরেসি কিয়া হ্যায় ও ভি হাম লোগো কো পতা চল গিয়া, এসে পার্টি নহি চলতে হ্যায়, কিসি কো অন্দর মে ভর দেও আর এসে চুনাও কর লেও, এতনা সুবিস্তা বাত নহি হোতা হ্যায়, আবি দেশ কো লোগো কো পতা চল গিয়া কি এ লোক জনতা কো ডেভেলপমেন্ট কে লিয়ে কোই কাম নহি করতে হ্যায়, নহি কর সকতে হ্যায়, नहीं करेंगे भी। इसका एक ही कैम है, चुनाव जब आते हैं एनआरसी ले आते हैं,
पुलवामा ले आते हैं, नोटबंदी ले आते हैं, झूठा नैरेटिव करते हैं, और पास में करोड़ करोड़ रुपया है जिसको लिए LIC को रुपया देने पड़ता है, बैंक को रुपया देने पड़ता है, और वो रुपया लेके ये लोग इलेक्शन करते हैं। इसका पास बहुत रुपया है, बंगाल में 4 MLA को भेजा, और करप्शन का बात बोलता है। सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी पार्टी तो आज BJP है, भाजपा ही है। पहले भापाम केस का रिप्लाई देने बोलो, हमारा बदनसीब है। कभी कभी हमको विचार कानून बंदोबस्त को हमको मानने पड़ता है, हम जरूर मानते हैं। BJP का कहने पे बहुत सारी लड़का लड़की को नकरी चला गया, हम पहले भी बोला अभी भी कहते हैं, हम कोर्ट को पूरा रिस्पेक्ट करते हैं, वही सकता है देश को सेव करने के लिए। नौकरी किसी को खाना नहीं चाहिए, अगर कोई गलती हो गया है तो रेक्टिफाई करने का मदद दीजिए, मौका दीजिए, ये भी एक तरीका है। लेकिन ये बात नहीं है 2 मिनट में उसको अरेस्ट करके ले आओ, 3 मिनट में उसको नकली 1000 लोगों को खा लो, ऐसा भी चलते हैं। और जिन्होंने किया कहा है भ्रष्टाचार के सबसे बड़ा डाकू, हम तो नाम ले ही लेने चाहते हैं, नाम लेने से मेरे को शर्म लगता है। अगर स्कूल में कोई भ्रष्टाचारी हुआ तो भ्रष्टाचारी का सबसे बड़ा जमींदार उन्होंने ही है। मालदा किसका पास में था, मुर्शिदाबाद किसका पास में था, हम इसको सपोर्ट नहीं करते हैं। मिदनापुर किसका पास में था, बांकुड़ा किसका पास में था, बीरभूम किसका पास में था, पुरुलिया का लोगों को नौकरी तोड़ के वो भी एक्स्ट्रा मिदनापुर के लिए कर लिया था। बाद में हमको मालूम होने का पास साथ हम मिनिस्टर को बोला था पुरुलिया को डिप्राइड मत करो, उसको कोटा उसको दो, वो भी हमारा भाई बहन है, दूर में रहता है, इसी के लिए वो कहने नहीं सकता है। तो उनका पास आज आपको सुनना पड़ेगा, बहुत बड़ा बड़ा ज्ञान देता है, हर रोज झूठा बोलता है, हर रोज अंधेरी का बात कहते हैं। पहले पूछिए UP में कितना एनकाउंटर में मरा, बंगाल में कहा है, UP में कोई लोग कोई बात कर सकता है, बिल्किस का केस में सबको जमीन मिल गया, ये हमारा इधर में नहीं होता है। हम लोग इज्जत से काम करते हैं, जमींदारी से काम करते हैं, लेकिन BJP का इतना पैसा है कि वो बहुत सारे फेक न्यूज तैयार किया है, जितना वीडियो है वो साझा के करते हैं, नाटक बनाते हैं वीडियो। हम तो भारत हिंदुस्तान को जनता को कहेंगे उसको वीडियो विश्वास मत करो, वो पूरा जानबूझ के करते हैं। और हम जो कहते हैं YouTube को कि देखिए फेक है, इसको नहीं चलना चाहिए, तो YouTube 3 दिन टाइम लगा देता है। ये भी गवर्नमेंट का, सेंट्रल गवर्नमेंट का एक खेल है। क्या नहीं करते हैं, सब लोगों को तंग करते हैं, ऑफिसर लोगों को तंग करते हैं, फोन करके डांटते हैं, गवर्नर को देके फाइल रुक के रखता है। हर स्टेट इज फेसिंग द सेम प्रॉब्लम। तो एक गवर्नमेंट क्या चाहता है, बोलता है 235 सीट लोकसभा में मिलने से कास्टिज्म बनाओ, राजवंशी का साथ बांग्लादेशी को लगाओ, जो बांग्लादेश से आया, बांग्लादेशी नहीं है अभी इंडियन है, मोतुआ का साथ उसको लगाओ, आदिवासी का साथ महातो को लगाओ, मुस्लिम का साथ हिंदू को लगाओ, ये इसको तरीका है इलेक्शन का, चुनाव का।
अरे बड़ा बड़ा बात करते हैं जैसे बहुत बड़ा फ्यूडल लैंडलॉर्ड है और सबको धमकी देता है। मेरे को भी बहुत बार धमकी मिला, इसको खिलाफ नहीं बोलना चाहिए, उसको खिलाफ नहीं बोलना चाहिए। भाई हम एक राजनीतिक दल करते हैं, अब बोलिए ना हमारा पार्टी का नेशनल स्टेटस आप क्या सोचता है? इलेक्शन कमीशन आपको हक पे है, उसी के लिए वो जो मर्जी कर सकता है। हमारा तो एक उज्जवल था इसके लिए सिस्टम क्या था कि 10 साल का बाद रिव्यू होता है। ये 2014 में रिव्यू हुआ था तो 10 बच्चों बाद में क्या होता है 2016 में रिव्यू हुआ था 26 तक हमारा टाइम था, उसको बाद हमारा परफॉर्मेंस रिव्यू होगा। कम से कम 2024 तक तो है ही, हमारा इतने एमपी है, इतने एमएलए है, वो 14 से 19 तक पकड़ा। हमारा बंगाल का इलेक्शन का पहले भी वो डिसीजन ले लिया, इसका बाद हम मेघालय में चुनाव लड़ा, हम गोवा में चुनाव लड़ा, हम त्रिपुरा में चुनाव लड़ा। ये क्या है? बीजेपी जो चाहते हैं वही होगा। हम नेशनल पार्टी थे रीजनल पार्टी से, हमारा पार्टी का नाम है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस और ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस रहेगा। अगर बीजेपी के इसके बाद में एंट्रेंस है तो उसको पावर है इलेक्शन कमीशन को देखे करेंगे, और हमारा पावर है हम जनता का पास है इसको इंसान के लिए इंसानियत मानेंगे। ये किसी को दया में नहीं मिला, ये फाइट करने के बाद हमारे पास कितना एमपी है, कितना एमएलए है, बहुत सारे पार्टी है, इतना एमएलए इतना एमपी का भी नहीं है, उसको पास नेशनल लेवल मिलेगा। और हमारा पास हम बीजेपी का ऑपोजिशन करते हैं, इसी के लिए बोलते हैं नेशनल पार्टी का साथ क्या बात करेगा, हम तो रीजनल पार्टी के साथ बात नहीं करने चाहता है। हम जब तृणमूल कांग्रेस स्वेयर हुआ था ना तब यही बोलते थे कि रीजनल पार्टी को एजेंट को वोट बॉक्स में बैठने नहीं देगा, काउंटिंग में बैठने नहीं देगा। लेकिन रिजल्ट निकालने के बाद साबित हो गया था कि वो नेशनल पार्टी रीजनल पार्टी हो गया था और रीजनल पार्टी इंटरनेशनल पार्टी हो गया था। हम तो बीजेपी के कहेंगे झूठा बात ज़्यादा दिन नहीं चलते हैं, तुम्हारा भी एक कसूर है, आज पहाड़ पावर में हो जो मर्जी करते हो, चुनाव का टाइम होता है तो 10 रुपया गैस का भाव कमते हैं, आज चुनाव चला जाता है तो उसमें 40-50 रुपया बढ़ जाता है। आज देश में प्राइस जाइस स्काई हाई, कोई बात नहीं है। एनआरसी फिर ले आया, फिर एनआरसी ले आया, फिर बोलता है हम 50 राज्य बनाएगा। लगता है उसको वन साइडेड जमींदारी, वन मैन वन पॉलिटिकल पार्टी, वन मैन वन चेयर, वन मैन वन केयर, वन मैन वन फेयर, वन मैन नो डे, वन मैन सुपरमैन। इसमें हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बाबा साहेब अम्बेडकर को जो कॉन्स्टिट्यूशन बाबा ने जो कहा था जो किया था सबको सोच के, हमारा जब आज़ादी के जो लड़ाई हुआ था तब तो बीजेपी पार्टी का जन्म नहीं हुआ था, उसको पता कैसे चलेगा कि कैसे हिंदुस्तान एक बड़ा देश है, बहुत भाषा है, बहुत कास्ट है, बहुत कम्युनिटी है, सबको लेके चलना है। लेकिन वो दिन वो लोगों ने जो सोचा था, गांधी जी ने जो सोचा था, अंबेडकर जी ने जो सोचा था, इवन बाल गंगाधर तिलक जो सोचा था, इवन नेताजी जो सोचा था, विवेकानंद जो सोचा था, रविंद्रनाथ टैगोर सोचा था, राजेंद्र प्रसाद सोचा था, लेकिन बीजेपी का तो कोई नहीं था, तो जन्म ही नहीं हुआ तब। और आज इतिहास बदल देते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन बदल देते हैं, मेजोरिटी का नाम पे वॉइस वोट में चलाते हैं,
हाउस चलने नहीं देता है, कोई क्वेश्चन का रिप्लाई नहीं देते हैं, कोई भ्रष्टाचार का खबर आते हैं तो उसको काउंटर नहीं करते हैं, उसको काउंटर करने के लिए और एक एनकाउंटर बना देता है। पुलवामा केस में क्या हुआ, वो टाइम तो हम लोगों ने बोला था जो इंटेलिजेंस का रिपोर्ट था वही बात सतपाल मलिक ने बोला, जो हमने कहा था 5 फ्लाइट भेज दो तो ये लोग बोला चुप रहो। इवन एक्स चीफ आर्मी उन्होंने भी डिमांड किया, हम भी डिमांड करते हैं, लोगों को जानने का अधिकार है, हक है, जो शहीद जवान हुआ है वो लोगों को जिंदगी का हक था, वो लोगों को जिंदा लाश मार दिया। हम देश को जलते नहीं देख सकते हैं, हम देश का शांति चाहते हैं, लेकिन ये लोग देश जलाता है, दंगा का नाम पे आग लगाता है, हम झुकेंगे नहीं, क्या करेगा? सबको, हमारा फैमिली को, हमारा तृणमूल कांग्रेस को सबको अरेस्ट कर दो। एक पोस्ट वायलेंस केस के लिए जब हमारे पास नहीं था अंडर इलेक्शन कमीशन, कितना सेंट्रल टीम भेजा, हजारों लोगों ने अभी जेल में है, बाहर में है, केस चल रहा है, लेकिन बीजेपी का राज में, भाजपा का राज में कोई सेंट्रल टीम आज तक भेजा? उदाहरण में कहता है ग्रैप्स आर सावर, जो मर्जी करते हैं पावर में है, लेकिन वो लोग नहीं सोचते हैं पावर इज टेम्पोररी, चेयर में कम एंड चेयर में गो, बट डेमोक्रेसी विल कंटिन्यू फॉर एवर, कॉन्स्टिट्यूशन विल कंटिन्यू फॉर एवर, देयर मे बी सम अमेंडमेंट बट दिस कॉन्स्टिट्यूशन कैन नॉट बी बुलडोज्ड। तो इसी के लिए आने वाला 24 साल में इलेक्शन में वो नहीं जीतेंगे, नहीं आएंगे। हमारा बंगाल में स्लोगन दिया था आपका बार 200 पार, अभी दिल्ली में देखिए पार्लियामेंट इलेक्शन में 200 भी पार नहीं होगा, 200 पार होगा भी ये बहुत बड़ा हो जाएगा, कैसे होगा, कौन तरीका से होगा, कौन मैजिशियन आके करेगा? इलेक्शन कमीशन को देके, ईडी को देके, सीबीआई को देके, सब ऑफिसर को चेंज करके, बीएसएफ को देके, सीआरपीएफ को देके, वोट लूट करने का इतना भी तरीका है? मेरे को तो पता नहीं है वो इलेक्ट्रॉनिक मशीन भी क्यों क्या कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट जजमेंट दिया था कि इलेक्शन कमीशन को कोई रिक्रूटमेंट होगा, अपॉइंटमेंट होगा तो एक कमेटी कर दिया था, उसको बात करके करेगा, लेकिन वो भी तो नहीं सुना कर दिया, एक एक को, किसी को बात नहीं सुनता है, क्या सोचता है अपन लोगों को? दे आर नाइदर द हिमालय और नाइदर द काशी वृंदावन मथुरा, नाइदर द अजमेर और नाइदर द गुरुद्वारा, दे आर नो वे। I am talking on behalf of the citizens of this country and I am shocked to see their attitude and their jhumla. May I request all the press people, please, if they say anything against of me, please cross check with me. Whether I said so or not, whether I talk so or not, whether I phone so or not, एक आदमी का झूठा बात आप घंटा से घंटा चलाते हैं बीजेपी का इंस्ट्रक्शन पे। फॉर माई केस यू कैन टॉक टू सोमू माई ऑफिसर, ही कैन आस्क मी, यू हैव द रिपोर्टर्स ग्रुप, व्हाट इज द हार्म आस्किंग अ क्वेश्चन इफ एनीथिंग हैपेंस सीरियसली, इफ एनीथिंग एनीबॉडी एलिगेशन गिव